ये तो मेरा ताजमहल है। क्या कहना है, ये तो मेरा ये आपका ताजमहल है। मैं सोफा पर अपना बैठा हूँ। हाँ, अपने सोफा पर आप बैठे हुए हैं। कि आप पापा जी, एक बार हमारा दुआ मोदी जी को आप पापा जी कहेंगे? क्यों नहीं कहेंगे? हाँ हम कहेंगे पापा, क्यों नहीं कहेंगे? हाँ, आपके बाप है, पूरा खर्चा। बहुत गरीब लोग का, किसान लोग को तरफ विधवा पेंशन दिए हैं। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं मार्कंडेय दुबे। आज हम पहुंच चुके हैं पड़ोसी राष्ट्र नेपाल से एकदम नज़दीक एक गांव है मुसहर बस्ती, जहां देखिए आज हम ये लोग काफ़ी करीब हैं इनके, वहां आज हम पहुंचते हैं। और दोस्तों आप देखें, ये है गरीबों का सोफ़ा। तो दोस्तों आज हम इनके पास बैठे हुए हैं और ये गरीबों का सोफ़ा है। इसका मज़ा बड़े बड़े राजनेता नहीं ले पाएंगे। ये बेचारे दिन भर दूसरे के खेत में मजदूरी करते हैं और अपना पेट पालते हैं। तो भाई साहब, क्या नाम है आपका? मेरा नाम विनोद प्रसाद। विनोद प्रसाद। ये कौन सा गांव है? ये है लेदी फार्म रामचंद्र। अच्छा, यहाँ से नेपाल की दूरी कितनी है? यहाँ से होगा नहीं 10 किलो नहीं होगा, 7 किलोमीटर। 7 किलोमीटर। अच्छा, 7 किलोमीटर है। हाँ। ये आपका आवास है? नहीं, ये मेरा आवास नहीं थे, ये तो मेरा झोपड़ी है। अच्छा, झोपड़ी है। ये आपका महल है? ये तो मेरा ताजमहल है। क्या कहना है, ये तो मेरा ये आपका ताजमहल है। मैं सोफा पर अपना बैठा हूँ। हाँ, अपने सोफा पर आप बैठे हुए हैं। हाँ, बैठे हैं। आप ये बताइए, मोदी जी, योगी जी इतना आवास लोगों में बांटे हैं। हाँ, बहुत बात। शहर से लेके गांव के तंग गलियों तक आवास बटा है जी। और यह जनपद का मुसहर गांव है जी। जहां पहले आप लोग के बाप दादा हाँ। बहुत ही गरीबी के आलम में जिए होंगे। जी। आप लोगों का थोड़ा सा सुधार हुआ है। पहले मेरा बाबा, मेरा दादी जो थी ना, उस समय हम इतना दूर में मकई बोते थे। अच्छा मकई बोकर और उसको पानी में उबाल के पहले खाते थे, अच्छा, नमक के साथ। हाँ तो सुनिए, और सरकार ने जब से यह सरकार हुई है तब से आप लोगों का बड़ा सुधार करने का भरपूर प्रयास किया गया है। ये जब से मोदी और योगी जब से सरकार जब हुए हैं, तब से कुछ मेरा सुधार हो चुका है। मेरा राशन कार्ड नहीं था। अच्छा, नहीं ललका मिला, लाल कार्ड नहीं मिला, सफेद कार्ड मिला। निःशुल्क राशन मिलता है? तो हमको सफेद कार्ड मिलता है। अच्छा, मैंने निःशुल्क मिलता है ना, बिना पैसे वाला? हाँ, बिना पैसा वाला मिलता है, सफेद मिलता है, लेकिन मैं उसको नहीं, हमको नहीं अच्छा लगा। अच्छा, तो आप मोदी जी को क्या कहेंगे? हम मोदी सरकार को हम उनको धन्यवाद करेंगे। हाँ। और उनको प्रणाम करेंगे। हाँ। और उनको नमस्कार करेंगे। यही कहेंगे, पापा जी आप पापा जी, एक बार हमारा दुआ मोदी जी को आप पापा जी कहेंगे? क्यों नहीं कहेंगे? हाँ हम कहेंगे पापा, क्यों नहीं कहेंगे? हाँ, आपके बाप है, पूरा खर्चा। बहुत गरीब लोग का, किसान लोग को तरफ विधवा पेंशन दिए हैं, नहीं दिए हैं, कुछ भी बहुत लोग बहुत काम किए हैं, वो भी काम किए हैं। लेकिन इसके आगे हम नहीं कुछ कहेंगे। हाँ, ये बताइए, ये उज्ज्वला एक योजना चली, मोदी जी ने चलाया कि गरीबों को गैस दिया जाए। हाँ, वो मिला है आपको? वो मेरे को तो मिला मिला है। है। तो ये बताइए, इसी आप अपने झोपड़ी वाले महल में, हाँ, इसी में रहते हैं। तो इसमें जब गैस जलाएंगे, इससे खाना बनाएंगे, तो इसमें कभी जो कि आग लगने की संभावना भी हो सकती है? नहीं, इसमें गैस रहेगा तो कैसे आग लगेगा? नहीं, लग सकता है। तो हमारे पास तो महल तो नहीं, आवास मिला नहीं, तो हम कैसा नहीं, वो तो सही है, ये आपका यही महल है। हाँ, बच्चे तो आपके कितने बच्चे हैं? हमारा 5 बच्चे हैं। 6 5 बच्चे हैं, 4 लड़के हैं। हाँ। और 1 लड़का है। अच्छा, उसको पढ़ाते हैं? नहीं, अभी तो छोटे हैं। अच्छा, जो लड़कियां हैं वो पढ़ती हैं? नहीं, एक तो बड़ी हो चुकी है, वो तो शादी करने तो लगी है। हाँ, और 4 गांव में प्राइमरी स्कूल है? अच्छा, स्वास्थ्य विभाग इसी है, हॉस्पिटल है? हमारे गाँव तो हॉस्पिटल तो यहाँ कहाँ से रहूँ, यहाँ प्राइवेट है। अच्छा, यानी गांव में नर्स लोग आती हैं निःशुल्क महिलाओं को सुई लगाने? हाँ। आती हैं वो सब आती है। अच्छा, छोटे छोटे बच्चे के पढ़ने के लिए आंगनबाड़ी केंद्र होता है, यहाँ है? हाँ, आंगनबाड़ी बच्चे लोग जाते हैं, पढ़ते हैं। अच्छा, उन बच्चों को पोषाहार मिलता है? हाँ, दूध वाला क्या दूध मिलता है। हाँ। बिस्कुट मिलता है, और आंगनबाड़ी में क्या बोलते हैं, दाल मिलता है, और रिफाइन वो सब अच्छा, तो आप मोदी जी से क्या कहना चाहते हैं? हम मोदी से कहेंगे कि एक बार मोदी और योगी को
हमारे निचलोल बिजली फार्म नहीं नहीं, आपके गांव में आवे हम उनको बुला रहे हैं। अच्छा। हम एक बार उनको हमारे गांव में कभी आज तक नहीं आए। वो लमसम उनको उनका जगह नहीं वो उतर 15 साल से ऊपर हो गया उन लोग का चुनाव। अच्छा। 15 साल हो गया मोदी का। तो हमारे गांव में एक ही भी बार मोदी पापा नहीं आए मेरे गांव अच्छा, में। मोदी पापा। हाँ। और योगी भी ये मेरे कभी नहीं आए। अच्छा, मैंने एक बार बुलाना चाहता हूँ। हम उनको बुलाना चाहते हैं दोनों को। मोदी पापा तुम्हारे जगह नहीं उतरे के कहाँ उतरिए अच्छा रुको केरवानी में ए मर्द। तो दोस्तों आज देखिए हम एक गरीबों के महल में बैठे हैं और उनके एक सोफा पर बैठे हुए हैं। जैसे तो जो है कि इस तरीके से बैठे और इनकी समस्या को सुने और आपको बताए। और ये माननीय प्रधानमंत्री जी को पापा कह के पुकार रहे हैं। इनके कहने का मतलब ये है वही हमारे माई बाप हैं, वही हमारा सब कुछ है। तो ऐसे में ये उनको बुलाना भी चाहते हैं। मैं भी निवेदन करता हूं कि कभी भी अगर समय मिले तो आप इन बच्चों पर ख्याल करते हुए इस गांव को, इस मुसहर बस्ती को जरा एक बार अपने आँख में आँख मिला करके देख लीजिए और यहाँ के विकास को भी देख लीजिए श्रीमान जी कि यहाँ के लोग किस तरीके से रहते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि जब से आपकी सरकार हुई है तब से इन लोगों का कुछ भला तो जरूर हुआ है, लेकिन अभी भी बहुत कुछ बाकी हमको लग रहा है कि किस तरीके से यहाँ के बच्चे रहते हैं। तो दोस्तों जो है कि हमारा प्रयास आपको कैसा लगा हमारे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। तब तक के लिए नमस्कार।